हेलो फ्रेंड्स, आज मैं कोई रेसिपी नहीं बता रही हूँ। आज मैं भुट्टे की एक स्टोरी बता रही हूँ। हम गए थे गांव अभी, और वहाँ स्टेशन पे एक बूढ़े अंकल थे। वो ये कॉर्न भून रहे थे, भुट्टा। और हमने खाया, हमें बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि गांव में एक अलग ही मिठास होती है। फिर हम सोचे काश ये दिल्ली में भी ऐसा मिल जाता। तो उन्होंने बोला कि आप लेकर भी जा सकते हो। तो हमने ये 1 kg ले लिया उनसे, और उन्होंने दे दिया। फिर इसे हम अपने घर पे लाके बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे गैस पे इस तरीके से भूना, और काला नमक और नींबू लगा के चटपटाई से बनाकर खाए। बिल्कुल वही वाला टेस्ट लग रहा था। आप भी कभी गांव की साइड जाना तो ये ऐसे भुट्टे मिलें तो लेकर आना। इससे बहुत ही अलग ही स्वाद आता है। बिल्कुल हम वहीं पहुंच जाते हैं जहां हमने फ़र्स्ट टाइम खाया होता है, और बहुत ही अच्छा लगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें।